आज हम देखेंगे HP का 15G लैपटॉप BR0111TX। सो इसका इसके अंदर पुटअप करना है NVMe SSD M.2 500 GB। सो देखते हैं इसका डिसेंबली कैसे करना है, देन डिसेंबली के साथ साथ इसका अपग्रेडेशन कैसे करना है। सो गाइस ये सारे स्क्रूज आपको निकालने हैं और ये सारे वन बाय वन मैंने ऑलरेडी निकाल दिए हैं। ये आपको रबर पैड निकालना है। रबर पैड के पास आपको नीचे दो और ऊपर दो स्क्रू मिलेंगे। ये दो स्क्रू आपको लास्ट में खोलना है बिकॉज ऑफ सेफ्टी ऑफ हिंजेस। ये ओपन हो गया आपका लैपटॉप। देन आपका ये जो टूल है, टूल के मदद से इसको पुटअप करना है। पुटअप करके इसको अपवर्ड की तरफ खोलना है। ये सब मैंने खोल के रखा है ताकि वीडियो प्रॉपर शॉट बने। तो इसको अंदर की तरह गैप में डालकर और इसको अपवर्ड की तरफ पुलअप करना है। फिर से लैपटॉप को बंद करना है। बंद करके लास्ट में आपको ये दो चीज़ ओपन करनी है, ये दो स्क्रू ओपन करना है। ओके, ये ओपन करने के बाद ये इसको आसानी से आप इसमें कैप में हाथ फिंगर डालकर ओपन कर सकते हो और इसको ऊपर की तरफ अपवर्ड की तरफ खोलना है। इस तरह से ये ऊपर की तरफ ओपन हो जाता है। ये है इसका पूरा प्रॉपर बोर्ड का डिज़ाइन, जिसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट WD का 1 TB हार्ड डिस्क है जो राइट नाउ इशू कर रहा है। देन 8 GB का बाय डिफ़ॉल्ट रैम है। और इसमें एक एडवांटेज वाली बात यह है कि इसमें M.2 का स्लॉट अवेलेबल है। सो इसी स्लॉट में 500 GB का ये SSD पुटअप करना है क्रिस्टल का P.2। और बाकी जो इसका रेगुलर क्लीनिंग वगैरह प्रोसेस करना है वो कर सकते हैं। दैट्स इट गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। ये आप NVMe स्लॉट में पुटअप करके आपको उसको विंडोज़ का इंस्टॉलेशन करना है। और ऑब्वियसली M.2 स्लॉट पे लगा हुआ SSD इस तरह से चलता है कि देयर इज़ नो नीड टू चेंज योर लैपटॉप। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, बाय।